हेलो एवरीवन, आज मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आप अपने बेबी का बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन कराना चाहते हो तो उसके लिए आपको क्या पड़ सकता है। तो इसके लिए मैंने एक दिल्ली के मेदांता हॉस्पिटल है, वहाँ पर मैंने सत्यप्रकाश यादव डॉक्टर हैं उनसे बात की थी। और दिल्ली में एक और हॉस्पिटल है अपोलो, जहाँ के डॉक्टर हैं गौरव खारिया, उनसे भी मैंने बात की थी। और मैंने ऑनलाइन कंसल्टेशन किया है 2-3 डॉक्टर से, उसका डिटेल मैं आपको बताऊंगी। उन सब से 3-4 डॉक्टर से बात करने के बाद मुझे ये पता चला कि सबसे पहले हमको अपने बेबी का उसके सिबलिंग से, मतलब उसके सगे भाई बहन से पहले HLA टाइपिंग मैचिंग कराना पड़ेगा। अगर HLA टाइपिंग मैचिंग होता है तो उसका बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन पॉसिबल है। HLA टाइपिंग अगर आप कराएंगे तो इसका कॉस्ट, अगर आप लाल पैच से कराते हैं तो 27,000 आएगा। अगर आप मैडजिनॉन भी एक अच्छी लैब है, अगर उससे कराते हैं तो 2 बेबी का, तो उसका आपका 18,000 कॉस्ट आएगा। इसके अलावा मैं आपको एक सबसे सस्ता और सबसे बेस्ट आइडिया भी बताना चाहती हूँ। एक रायपुर में एक मैडम है काजल सचदेवा, जो कोई अपना सा हो एक थैलेसीमिया सोसाइटी चलाती हैं। वो डायरेक्ट ओनली 2500 में HLA टाइपिंग टेस्ट कर देती हैं और साथ में इसका 1 मंथ में इसकी रिपोर्ट आ जाती है। अगर आप फैमिली में 2 मेंबर हैं और हस्बैंड वाइफ चारों एक साथ कराते हैं तो ओनली 10,000 लगेगा। और ये जो रिपोर्ट आती है जर्मनी से आती है, मतलब ये 100% करेक्ट आती है और ये किसी भी हॉस्पिटल में आप लेके जाए इस रिपोर्ट को तो ये वैलिड होती है। तो ये 3 ऑप्शन है HLA टाइपिंग कराने के। ओके, थैंक यू।